गाइस, क्या आप जानते हैं, आपने सुना होगा हर वाहन के अंदर हॉर्न होता है, पर क्या आप जानते हैं हवाई जहाज में भी हॉर्न होता है। अब कई लोग सोचेंगे कि हवाई जहाज में हॉर्न किस लिए होता है, पंछियों को डराने के लिए या रास्ता मांगने के लिए, पर ऐसा कुछ नहीं है। हवाई जहाज में हॉर्न इसलिए होता है ताकि वह ग्राउंड के इंजीनियर्स और स्टाफ से संपर्क बना सके, और या कोई भी दुर्घटना आती है तो उससे उन्हें अवगत कराने के लिए वह इस हॉर्न का उपयोग कर सकते हैं। जी हाँ, तो जानकारी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें, और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें, और अगर आप हमें इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।